हेलो फ्रेंड्स, देखो आज फिर हमारे ग्रेटर नोएडा में बहुत तेज बारिश हो रही है। और ये देखो, आप पीछे दोनों को पीछे लो। बेटा भीग जाओगे, अंश आपकी चोट भीग जाएगी बेटा। संडे के दिन बुला दो, संडे ये पापा ही पीछे कर रहे हैं ना। ये देखो कितनी तेज बारिश हो रही है यार। देखो सब ठेल वाले आज तो ऐसा लग रहा है आपको बहुत ज़्यादा कैंसिल हो गया। आपके अरमान में पानी भर गया। अभी बेटा बारिश इंतजार हो जाएगा। ठीक है पापा जी, मैं बारिश में नहा लूं। नहीं बेटा, तबीयत खराब हो जाएगी। लो नहाओ नहाओ। नहीं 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 नहीं, तबीयत खराब हो जाएगी। हमने आगे नहीं। पापा भींगी, पापा भींगी, पापा भींगी। बेटा तबीयत खराब हो जाएगी। आज एक्चुअली क्या है, हम आज मॉल जाने वाले थे। मैडम को कुछ शॉपिंग करनी थी और मैंने चलो ठीक है चलते हैं। सभी लोग रेडी होकर घूम रहे हैं। फिर अचानक इतनी तेज़ बारिश आई, मज़ा आ गया। अब आराम से बारिश का एंजॉय करूँगा और एक चाय पीऊँगा बढ़िया से। लगता पर मैडम के अरमानों में पानी फिर गया। अरे मैडम इधर देखना जा रहा, देख रहे हो कैसी शक्ल हो रही है। सारा अरमान फिर गया, इनके हो गया। देखो मेरे बच्चे तैयार होकर बैठे हुए हैं। तो देखो सैंडल पहन के, इनके अरमानों में पानी फिर गया। अब ये सोच रहे हैं अब इनको एक हफ्ते तक इंतजार करना पड़ेगा जब इनका नंबर आएंगे। एक्चुअली ना ऐसा मानसून तो काफ़ी टाइम बाद ही आया है। कल शनिवार था तो कल भी अच्छी खासी बारिश हुई। बट अभी ना देख रहे हो आप कितना, अभी कुछ ही सेकेंड या कुछ ही मिनट की बारिश है वो कितना पानी हो गया। देखिए अभी कैमरे में प्रॉपर तरीके से आ नहीं पा रहा है, पर आप देख सकते हो ज़मीन पर कितना पानी हो गया है। और पर यह है कि ये पेड़ पौधों इन सब के लिए बहुत अच्छा है। पेड़ पौधे बेचारे गर्मी से मर रहे थे, क्योंकि तो लोग ना भाई ज़मीन भी तो पक्की करा देते हैं ना, इस चक्कर में पानी जा ही नहीं पाता। बट रेन का वाटर तो पेड़ के जरिए जा ही सकता है। मेरा बस बेटा बारिश के फुल मजा ले रहा है। बस मजा आ रहा है आपको? आज सीधा पेड़ ले आता हूँ। और बारिश के मौसम में हमारी पौधा भी देखो। अब